तेरह जनवरी को एक इन्फॉर्मेशन मिली थी जिसमें आर्म्स होने बाबत हमको इन्फॉर्मेशन थी जिसके तहत जोन सिक्स के दो पुलिस स्टेशन तिलक नगर ट्रॉम्बे और जोनल ऑफिस के दो ऑफिसर ऐसे पांच ऑफिसर्स की हमने एक टीम बनाई जिसमें पीएसआई नानेकर, पीएसआई गोल्लार पीएसआई देशमुख एपीआई काटकर और पी बाबर ये पांच ऑफिसर इसके ऊपर काम करना शुरू किए और इसमें हमें एक, एक सस्पिशियस आदमी मिला जिसका नाम था चेतन संजय माली जो 26 सिक्स ईयर्स का है उसको हमने हिरासत में लिया उसको सर्च किया तो उसमें हमको उसके बैग में चार वेपन चार फायर आर्म्स और उसके साथ में आठ लाइव बुलेट्स भी मिले उसको हम हिरासत में लेते हुए अरेस्ट करके तीन पाँच पच्चीस आमसैक के तहत हमने मामला दर्ज किया जिसमें हमने उनका सत्रह तारीख तक पुलिस कस्टडी रिमांड लिया उसके तहकीक़ात में और टेक्निकल एनालिसिस में और एक नाम सामने आया जिसका नाम था सीनू नरसैया पड़गेला उसको भी हमने अरेस्ट किया दोनों जो एक्यूज हैं उनके तरफ से अब तक हमने आठ फायर आर्म्स और पंद्रह लाइव बुलेट्स उनसे हमने सीज किया है और इस बारे में इन्वेस्टिगेशन जारी है जय देखिए अभी इन्वेस्टिगेशन डायनामिक स्टेज में है जिसमें अब तक दो एक्यूज अरेस्ट हुए हमारी प्रायोरिटी थी इसमें दोनों एक्यूज के तरफ से अब तक ज्यादा से ज्यादा वेपन जो उनको मालूम है और उन्होंने रखे हैं उनको हिरासत में लेना तो आज तक आज सुबह भी हमारी कुछ इसमें आ, इसके बारे में आ, सीजर हुआ है तो ये डायनेमिक स्टेज में है हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं जिसमें सीजर और इन्वेस्टिगेशन दोनों बातें अभी चल रही है से जी से जी इसके बारे में भी तफ्तीश चल रही है जिसमें चेतन माली करके जो कल्याण का रहने वाला है लेकिन वो जो उसका नेटिव प्लेस है वो जलगांव डिस्ट्रिक्ट का है वो एक हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं दूसरा जो अक्यूज है वो जो नेटिव उसका हैदराबाद तेलंगाना साइड से है लेकिन यहाँ पे वो बोरीवली इलाके में रहता था तो उसके बारे में हम टेक्निकल एनालिसिस कर रहे हैं कि वो कहाँ से लाए और कहाँ देने वाले थे इसमें से एक एक्यूज़ जो है सीनू पड़गेला उसके ऊपर एक केस दर्ज है जो बड़ी ऑफेंस है जी मुंबई का ही है ते आम्ही तपासाचा भाग आहे अजून पी सी आर चालू आहे आम्ही व्हेरीफाय करू हे जे वेपन आहे पिस्टल सदराखालचे आपण त्याला म्हणू शकतो आणि ते वेपन इंडियन मेड आहेत ज्याला इकडे लोकली बनवले गेलेले असं म्हणता येऊ शकतं सोर्स आम्ही शोधून काढू